आप में से अधिकांश लोगों को ये नहीं पता होगा कि ये क्या है। आपको बता दें, इसे कमल ककड़ी या फिर लोटस फ्रूट कहा जाता है। दरअसल जब कमल का पौधा पूरी तरह से बड़ा हो जाता है तो उसके ऊपर इस तरह के फल निकल आते हैं। बाद में किसान इस कमल ककड़ी को तोड़कर इकट्ठा करते हैं, क्योंकि इसके बीज के अंदर एक प्रकार का फल पाया जाता है जो काफी स्वादिष्ट होता है। इसके लिए पहले इसे फोड़कर इसमें से बीज को निकाला जाता है। ये इतना लाजवाब होता है कि क्या कहें। अगर इसे एक बार खा लिया तो इसका स्वाद कभी नहीं भूल पाएंगे।